आज हम आपको लेकर चलेंगे एक ऐसी जगह जिसे क्वीन ऑफ हिल स्टेशन कहा जाता है, ऊटी। क्या आप भी गर्मी की भीड़ से दूर हरियाली और ठंडी हवा में कुछ सुकून के पल बिताना चाहते हैं? तो चलिए आज चलते हैं एक ऐसी जगह जहां बादल ज़मीन को छूते हैं, चाय की खुशबू हवा में घुली होती है और हर मोड़ पर प्रकृति आपका स्वागत करती है। ऊटी यानी क्वीन ऑफ हिल स्टेशन। इस वीडियो में हम जानेंगे ऊटी की खूबसूरत वादियाँ, यहाँ की संस्कृति, स्वादिष्ट खाना और वो जगहें जो आपकी ट्रैवल लिस्ट में ज़रूर होनी चाहिए। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और चलिए शुरू करते हैं ऊटी की ये दिलचस्प यात्रा।